राम राम किसान भाइयों दोस्तों, मैं उमेश पटेल आज फिर से नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज आपके लिए हम दिखाने जा रहे हैं गन्ने की जुताई, वो भी ट्रैक्टर से। हाँ, बड़े ट्रैक्टर से जुताई हो रही है, आप देख सकते हो। और कितनी शानदार तरीके से जुताई हो रही है। इसमें हम बोल रहे हैं जैसे कल्टीवेटर से जुताई ना करते हैं गहरी, उसी तरह से इसकी जुताई हो रही है जड़ों के पास में बिल्कुल, जिससे गन्ने की जो जड़ें हैं वह अच्छा विकास करेंगी। जब अच्छा विकास करेंगी तो दोस्तों पौधा जो अपनी अच्छी ग्रोथ करेगा। तो बाकी आप देखिए गन्ने का जमाव कितना बढ़िया हुआ है। पेंडी है दोस्तों, हाँ, लेकिन बहुत बढ़िया जम के आई है पेंडी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब